गाइस अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। आज है थर्सडे मॉर्निंग और मैंने स्टार्टिंग की है विल्दान का ब्रेकफास्ट बनाने से। विल्दान के डैडी चले गए हैं और अभी मैं उसका ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। मैं उसके लिए बना रही हूँ आज स्क्रम्बल्ड ऑमलेट। और इसमें मैंने जो है तो सबसे पहले घी गरम करने के लिए रखा। उसके बाद में एक हरी मिर्च को जो है तो वो 3 पीसेस में कट करके 3 टुकड़ों में कट करके मैंने उसको डाल दिया और अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया। उसके बाद में मैंने एक एग लिया, अंडा लिया, उसको फोड़ के उसमें डाल दिया और इस टाइप से हम उसको स्क्रम्बल्ड कर देंगे। पूरे एग को जो है तो अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे और उसके बाद में थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे। तो देखिए साथ में हमारा जो है तो वो एग में जो है तो वो प्रोटीन होता है, बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में थोड़ा सा स्पाइसी भी हो जाता है और थोड़ा सा नमकीन भी। जब भी बच्चों की तबीयत ख़राब हो, फीवर आए, मुंह ख़राब हो जाए तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। वैसे भी डेली में भी आप ये ट्राई कर सकते हो, बच्चों को बहुत सच में बहुत पसंद आएगा। और मैं इसको जब तक के मतलब अच्छे तरीके से फ्राई करूँगी जब तक कि क्रिस्पी ना हो जाए, क्योंकि क्रिस्पी एग बच्चों को बहुत पसंद आता है। अभी मैंने ऐड कर दिया इसमें नमक और इस टाइप से बस कुछ नहीं है, बहुत सिंपल रेसिपी है। हमको घी चाहिए, अंडा चाहिए, साथ में एक हरी मिर्च चाहिए और थोड़ा सा नमक चाहिए और आपके बेबी खुश। ठीक है, तो अभी विल्लान जो है तो वो अपना खाना बना रहे हैं और हमारा स्क्रम्बल्ड एग जो है तो वो बन के तैयार हो गया है। देखिए इस तरीके से आप भी ट्राई कीजिएगा ज़रूर अपने बेबीज़ के लिए और मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिए कि कैसा लगा उनको। तो विल्लान अभी कुकिंग कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स उसको फ़ीवर आने के बाद से विल्दान को जो है तो वो बहुत ज़्यादा इरिटेबल हो गया था, बहुत चिड़चिड़ कर रहा था और कोई चीज़ नहीं खा रहा है, वो हर चीज़ रिफ्यूज़ कर दे रहा है। एक छोटी सी कोशिश की मैंने कि ठीक है ये तो खा ले कम से कम। विल्लान के डैडी और मैं बहुत परेशान है उसके खाने की वजह से, क्योंकि वो कुछ भी नहीं खा रहा है। हम उसके लिए हर चीज़ ट्राई कर रहे हैं, बाहर से कुछ ला रहे हैं, घर में कुछ बना रहे हैं, लेकिन वो हर चीज़ रिफ्यूज़ कर रहा है और उस वजह से बहुत चिड़चिड़ कर रहा है वो। तो इसके लिए मैं ज़्यादा डेली व्लॉगिंग भी नहीं कर पा रही हूँ विल्लान की तबीयत के वजह से, लेकिन आज मैंने सोचा कि आपसे शेयर करती हूँ आज का। फ्रेंड्स विल्दान को ब्रेकफास्ट करवाने के बाद में ये वीडियो बहुत दिन से मैं आपके लिए बनाना चाह रही थी कि हम अपने फ्रिज में कैसा ऑर्गेनाइज़ करते हैं हम अपना फ्रिज जो है, तो मैं आपको आज वही बताऊंगी। अब हम फ्रिज को ओपन करेंगे और देखेंगे कि मैं किस टाइप से जो है तो फ्रिज में ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ सारा सामान। और सबसे पहले हम जाएंगे फ्रीज़र के सेक्शन पे, जो कि फ़र्स्ट सेक्शन होता है हमारे फ्रिज का। तो अब हम खोलते हैं फ्रीज़र का सेक्शन और क्या है इसमें देखिए। तो सबसे पहले तो है मटर का पैकेट, फ्रोज़न मटर का पैकेट रखती हूँ मैं। उसके बाद में ये जो है तो आइस क्यूब ट्रे है और ये चिकन मैं इस टाइप से बॉक्स में स्टोर करके रखती हूँ, क्योंकि नीचे के सेक्शनों में रखूँगी तो ख़राब हो जाएगा, इसके लिए फ्रीज़र में काफ़ी अच्छे से रहता है चिकन जो है। तो अब हम नीचे के ट्रे में आएंगे। इससे लग के मैं सारा डेयरी प्रोडक्ट्स रखती हूँ, मतलब दूध की चीज़ें जो होती है। ये मिल्क अभी आया हुआ, मिल्क के पैकेट रखे हुए हैं, अभी मैंने गर्म नहीं किया क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है। ये है चॉकलेट का बॉक्स और चॉकलेट का बॉक्स इस टाइप से स्टोर करती हूँ मैं। उसके बाद में ये है मलाई निकाल के जो रखते हैं घी के लिए, तो वो मैं इस टाइप से बॉक्स में स्टोर करके रखती हूँ। उसके बाद में ये जो है तो ये पनीर है और ये है अमूल चीज़ स्लाइस। अमूल चीज़ स्लाइस यूज़ होता है ब्रेड के साथ में, हम लगा के इसको बना सकते हैं सैंडविच वगैरह। उसके बाद में ये अमूल बटर भी काफ़ी रेसिपीज़ में यूज़ होता है। इस टाइप से मैं सारा डेयरी प्रोडक्ट्स जो है तो एकदम फ्रीज़र के नीचे रखती हूँ ताकि जल्दी ख़राब ना हो। फिर आते हैं हमें इधर के सेक्शन पे। इधर रखा है विल्दान का काऊ मिल्क ये वाले पॉट में, और ये हमारा डेली यूज़ का मिल्क। इधर है खीर और इधर है रात में गूंदा हुआ आटा, जो कि मॉर्निंग में हमको हरीड में नहीं करना पड़ता है सब कुछ। ये है दही के बॉक्सेस योगर्ट के। और हमेशा डेयरी प्रोडक्ट्स को ऐसे ही रखना चाहिए, जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। अब आएंगे हम ये नीचे के सेक्शन पे, जिसमें है हमारा डिनर का जो भी बचा हुआ होता है, दाल होती है, करी होते हैं या फिर कोई सब्ज़ी होती है। तो इस टाइप के ग्लास कंटेनर में मैं जो है तो स्टोर करके रखती हूँ और एयर टाइट कंटेनर होने की वजह से जल्दी कोई चीज़ जो है तो वो ख़राब नहीं होती है। ठीक है, और इसमें हम रखते हैं डोसे और इडली का बैटर, जो कि मैंने बना के रखा था, अभी था रखा हुआ इसलिए मैंने फ्रिज में रख दिया।
ठीक है। ये स्प्राउट से मैं घर में ही इसका अकवा निकालती हूँ, मोठ हो गया, मटकी हो गया, चना हो गया, तो इस टाइप से। और ये जो है तो वो मसाला है, यानी जिंजर गार्लिक पेस्ट है इसमें। इस टाइप से स्टोर करके मैं रख देती हूँ, हफ्ता 2 हफ्ता अच्छे से चल जाता है। देन अब हम आएंगे सबसे नीचे के सेक्शन पे। तो आधा सेक्शन आपको पूरा खाली दिख रहा होगा। तो ये खाली इसलिए है क्योंकि अभी इसमें सब्जियां फिल होंगी। जब हम सब्ज़ी लेके आएंगे तो सारा मैं कट करके स्टोर करके इसमें रख देती हूँ, पूरी सब्जियां जो है तो। और ये आपको मैट्स कैसी लगी ज़रूर बताना। नीचे जो डाइनिंग मैट्स मैंने इस टाइप से अरेंज की है फ्रिज में, तो इससे फ्रिज ख़राब नहीं होता है। ठीक है। और ये बॉक्स जो है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है आपके लिए, मसाले किस टाइप से स्टोर करना चाहिए तो वही मैं आपको बता रही हूँ। तो सारे मसाले जो है, पाव भाजी मसाला हो गया, चिकन मसाला हो गया, सांभर मसाला हो गया, छोले मसाला हो गया, चाट मसाला, जितना भी होता है तो हम इस टाइप से स्टोर करके रख सकते हैं। और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, इसमें पानी नहीं जाएगा, मैश नहीं होगा, गिरेगा नहीं आपके फ्रिज में। इससे बहुत सारे बेनिफिट है इस टाइप से स्टोर करके रखने के। और ये वाला जो स्टोरेज बॉक्स है आपको डीमार्ट में इजीली मिल जाएगा। मैं सारी शॉपिंग मोस्टली डीमार्ट से ही करती हूँ, इसलिए मैं आपको डीमार्ट का ही बता रही हूँ कि वहाँ पे मतलब अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं। तो मैंने डीमार्ट से बॉक्स परचेज़ किया है और इसमें हमारी चीज़ें बहुत, हमारे मसाले जो है तो वो बहुत सेफ़ रहते हैं और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। तो इस टाइप से आप भी स्टोर करके रखिए। आपको कैसी लगी ये टिप ज़रूर बताना। और नीचे और कुछ तो रखा है, देखते हैं इसमें क्या है। इसमें मीठा अचार है और इसमें जो है तो वो मिर्ची का अचार है, इन्होंने बाहर से लेके आए थे। इसमें जो है तो इमली की चटनी है। और अब हम जाएंगे नीचे के सेक्शन में जो कि है वेजिटेबल सेक्शन। तो इसमें क्या है, हाँ ये सबसे इम्पॉर्टेंट टिप है, आपको बताना था मुझे कि टमाटोज़ को इस टाइप से स्टोर करके रखिए। आपने देखे नहीं होंगे अभी तक के कोई भी रिव्यू में फ्रिज के। तो इससे टमाटर जो है तो वो ख़राब नहीं होते, जल्दी पिचकते नहीं और अलग हमको इजीली मिल जाते हैं। टमाटर जो है तो बहुत मतलब क्या बोलना चाहिए, बहुत सेफ़ रहते हैं इसमें टमाटर जो है तो इस टाइप से आप भी छोटी सी बास्केट ले सकते हो और उसमें स्टोर करके रख सकते हो। उसमें मैंने हरी मिर्ची यानी ग्रीन चिलीज़ स्टोर करके रखा है इस टाइप से बॉक्स में। ये देखिए, डेट्स निकाल के अच्छे से धो के मैं उसको स्टोर करके रख देती हूँ, सुखा के उसको स्टोर करके रख देती हूँ। और ये जो है तो वो पुदीने के पत्ते हैं जिसको मैंने धो के सुखा के अच्छे से स्टोर करके रख दिया है। तो ये सब चीज़ें इजी टू कैरी हो जाती है, बहुत ज़्यादा इजी होता है हमारे लिए कि बस निकाले फ्रिज में से और खाना बनाना स्टार्ट कर दिए। तो इस टाइप से मैं अपना जो है तो फ्रिज में चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ। अब आएंगे हम इधर के सेक्शन में। तो अब इधर क्या क्या है वो देखते हैं। इधर तो बहुत सारी चीज़ें दिख रही हैं। तो स्टार्टिंग कहाँ से करूँ, हाँ स्टार्टिंग मैं मेयोनीज़ से करती हूँ। ये मेयोनीज़ के इस टाइप के हम पाउचेस लेते हैं। तो ये इजी टू कैरी होता है और टूथपेस्ट जैसा होता है, तो जल्दी जल्दी हम सैंडविच पे लगा के खा सकते हैं। उसके बाद में ये जो है तो ये आबे ज़मज़म की बॉटल रखी है और ये खुरमे हैं जो मैं विल्लान को देती हूँ दांतों में दबाने के लिए, बहुत अच्छा होता है बेबीज़ के लिए, आपने फॉलो करना है ये। उसके बाद में ये जैम का बॉक्स है जो कि हम ट्रैवलिंग में ले जा सकते हैं साथ में। ये है अचार की बॉटल, मैंगो पिकल है, मतलब इसका कैरी का अचार है। और ये है जैम, शेज़वान चटनी है पीछे रखी हुई। और ये ठेसा मैंने स्टोर करके रखा है छोटी जैम की बॉटल में। उसके बाद में ये जो है शेज़वान चटनी का कंटेनर है, मगर ये खाली हो गया है इसलिए इसमें मैं चॉकलेट स्टोर करके रखती हूँ। मेलोडी चॉकलेट जो है पैकेट में आती है। तो ये वैनिला एसेंस है जो कि हमको केक बनाने में यूज़ होता है। उसके बाद में पीछे शायद रेक्स का बेकिंग पाउडर है जो कि मैं केक बनाने में यूज़ करती हूँ। तो इसके बाद में अब हम और आएंगे नीचे। तो इसमें हमारे अंडे रहते हैं। तो अभी अंडों का सेक्शन काफ़ी खाली हो गया है, इसके लिए मैंने इसमें कुछ चीज़ रख दी थी। इसमें नींबू रख दिया। अभी जल्दी से सब्ज़ी ये बॉक्स में रख देना पड़ेगा, मॉर्निंग में बहुत गड़बड़ थी तो इसलिए मैंने यही रख दिया। उसके बाद में ये छोटी छोटी जो है ना जार्स, देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं, हमारी तरफ ये मिल रहे हैं, मतलब लेके बैठता है वो तो बेचने वाला जो है तो मुझे क्यूट लगे तो हमने ले लिया ये। इसमें जैम है, मैंगो पिकल है और उसके बाद में हनी है। तो हम ये सफ़र में अगर कहीं जा रहे हैं ट्रैवलिंग में तो हम लेके जा सकते हैं इसको।
तो काफ़ी क्यूट लग रहे थे मुझे, इसलिए मैंने ले लिए। उसके बाद में ये मेलेडी चॉकलेट के पैकेट है, तो अभी मैं इसको स्टोर करके रख दूँगी। वो मैंने आपको जैसे बताया था शेज़वान चटनी का जो खाली बॉक्स है, तो उसमें मैं कंटेनर है उसमें मैं स्टोर करके रख देती हूँ ये मेलेडी चॉकलेट के पैकेट को। उसके बाद में ये जो है, तो ये भी एक चॉकलेट का बॉक्स है, लेकिन इसमें चॉकलेट्स नहीं है, इसमें डेट्स है, मतलब खजूर है, पेंट खजूर जिसको बोलते हैं। तो कीमिया की खजूर है, उसमें मैंने रख दी है ताकि वो ख़राब ना हो। उसके बाद में इधर बॉटल के सेक्शन में आएंगे, तो बॉटल्स तो मैं ज़्यादा रखती नहीं हूँ क्योंकि अभी यूज़ में नहीं है। विलान के डैडी ने भी अब पीना छोड़ दिया है, मैं तो कभी पीती ही नहीं हूँ फ्रिज का पानी। उसके बाद में ये तो चिली विनेगर है और सोया सॉस है, हाँ सोया सॉस है। तो ये जो है तो हम चाइनीज़ में यूज़ करते हैं, चाइनीज़ बना सकते हैं इससे, कोई भी चाइनीज़ डिश में जो है, अगर हम नूडल्स बना रहे हैं या फिर और कोई भी चीज़ बना रहे हैं तो उसमें ये यूज़ होता है, विनेगर है और सोया सॉस। के बाद में ये है हर्शीज़ का सिरप जो कि बहुत यमी होता है, विल्लान को भी बहुत पसंद है, मुझे भी, विल्लान के डैडी को भी। तो हम ये बहुत बार ब्रेड पे लगा के खा सकते हैं, ठीक है। सबसे नीचे के सेक्शन में आएंगे तो फ्रूटी की बॉटल रखी हुई है। उसके बाद में ये दही का कंटेनर है, ठीक है। तो दही का इस टाइप का कंटेनर है मेरा, जो कि डीमार्ट में इजीली अवेलेबल है। उसके बाद में जो है तो ये किसान केचप है, टोमेटो केचप। उसके बाद में इसमें है नींबू का अचार। तो इस टाइप का था मेरे फ्रिज का फाइनल लुक। आपको कैसा लगा तो ज़रूर बताना, अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना और ज़रूर सब्सक्राइब करना अगर आपको अच्छा लगा हो मेरा आज का जो है पूरा फ्रिज का ऑर्गेनाइजेशन। और अगर कोई टिप देनी हो तो आप वो भी दे सकते हो मुझे अच्छा लगेगा। अब मैं काउंटर टॉप भी आपको बता देती हूँ। मैंने जो तो स्पून का स्टैंड रखा है, मतलब चम्मच का स्टैंड है, ग्लास का स्टैंड है और साथ में इस टाइप की क्यूट सी फ्रूट बास्केट है जिसमें मैंने एप्पल रखे हैं, बनाना रखे हैं और आपको दिख रहा होगा ये पैकेट जो है तो ये टिश्यू पेपर का पैकेट है। उसके बाद में इधर आएंगे तो ये टूथपिक का जो है तो बॉक्स है, मतलब दांत में करने की जो आती है। ये फ्रेंड्स मिलते हैं अगले व्लॉग में कुछ नया लेके, जब तक के हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।